हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं सुमन भट्टाचार्य जी, आप मेरे सुमन एक्सप्रेस न्यूज़। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो आप में से बहुत सारे दोस्त सीओसी जो खेलते हैं, तो आपके जो दोस्त है मेरे, वो सीओसी की जो टोन है वो पसंद करते हैं। तो मैं न्यूज़ लेकर आ रहा हूँ, तो इस पर है कि सीओसी का टोन अपने मोबाइल पे कैसे आप डाल सकते हो। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो आप पहले चले जाना रिंगटोन फॉर क्लैश ऑफ क्लैंस इस ऐप पर, या आप ये वो प्ले स्टोर पे पा सकते हो। तो इसलिए ही मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे नहीं दिया हूँ। तो ये देखिए, तो आप यहाँ पर देना CSC। तो आप यहाँ पर सर्च कर सकते हो, जो कि क्लैश ऑफ क्लैंस टोन। तो ये आप देख सकते हो, रिंगटोन फॉर क्लैश ऑफ क्लैंस, इस पर चले जाना। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, ये बहुत सारे है इसको। तो ये रिंगटोन फॉर क्लैश ऑफ क्लैंस लेना, क्योंकि ये अच्छा है। तो आप यहाँ पर चलिए जाना, थोड़ी देर घूमेगा ये। कंटिन्यू लोडिंग। तो देख सकते हो यहाँ पर है बहुत सारे। एक है इसका किंग से सही दोस्तों, थोड़ा सा इसको कम कर देता हूँ। तो आप इस को देख सकते हो, पिंग यूजर स्टार कॉइन रिंग टचडाउन मैजिक वायरस बैटल आप देख सकते हो, विक्टोरियस सॉरी दोस्तों। इपिक विन देख सकते हो, बहुत सारे इसको देख सकते हो। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा आप मुझको कमेंट करना, और लाइक या डिसलाइक आप पर है, अब जो भी चाहिए कर देना, लेकिन सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं बहुत सारे न्यूज़ ऐसे ही लेकर आता हूँ। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय।